ये देखिए हमारा फैन सीधा घूम रहा है और बहुत तेजी से। हेलो दोस्तों, जितन टेक्निकल में आप सबका स्वागत है। आज हमारे पास एक सीलिंग फैन आया है। ये जो है वर्सा सीलिंग फैन है, यहाँ पे लिखा हुआ है वर्सा का। इस फैन में आवाज़ आता है बोला। ये देखिए, ये घुमा रहे तो आवाज़ आ रहा है। इसका क्या प्रॉब्लम है इसका चेक करेंगे आज हम। और सबसे पहले सीरीज़ में एक बार चेक कर लेते हैं ये सब कॉइल वगैरह बराबर है कि नहीं। ये हमने चालू की है। ये जो है अभी बराबर है। फैन तो लाइन तो बराबर दिख रहा है, सिर्फ आवाज़ आ रहा है और स्लो चल रहा है बोला। ये चलता ही नहीं लगाने के बाद। तो इसे आज खोल के हम चेक करेंगे। पूरा जाम है, ये देखो इस तरह से घुमाने से भी। पहले तो इसे हम खोलेंगे, रखना ज़रूरी है वरना क्या ख़राब हो सकता है। इसका नीचे का कवर, ये 3 नट खोलना है ऐसा एक करके। ये देख सकते हैं इसका जो बेरिंग है, ये देखिए ये आवाज़ आ रहा है। ये बेरिंग ख़राब हो गया है। ठीक है, ऊपर का भी एक बार देखता हूँ। ये भी एक चल में इसे निकाल देते है तो ठीक, फिर भी चेंज कर देंगे। दोनों चेंज करने पे अच्छा चलेगा बहुत टाइम तक। ठीक है, ये भी खोलने के लिए सबसे पहले टेस्टर लेना है, ये सब वायर निकालना है। और एक चीज़ ध्यान रखना है, जो कॉमन कौन सा है ये ध्यान देना है। येलो और ब्लैक दिया है, ये कॉमन है, बाकी 2 कैपेसिटर है। और येलो इसका रनिंग पे चलेगा। ये देखिए जिस तरह से आप खोलेंगे ये ध्यान रखना है। तीनों वायर ये कॉमन हो गया, ये रनिंग कॉमन, और ये रनिंग में आएगा स्टार्टिंग कैपेसिटर रहेगा। इसको अगर अच्छे से मार्क करने के लिए ये वायर पे ये पकड़ लेके इसको खाली थोड़ा सा कर देना है, तो आप भूलेंगे नहीं। ठीक है, बाकी ये तो समझ में आ जाएगा। और इसमें ब्लू में एक मार देना है, ब्लू इसमें मार दीजिए तो ये कैपेसिटर है, ये समझ में आ ही जाएगा इजीली। लो ये हो गया। फिर इसे खोलेंगे हम। इसे भी साइड रख देना है। ये सब ऊपर करके सबसे पहले इस तरह देखना है ढीला तो नहीं है। करके निकालेंगे। आपके पास हैमर होना चाहिए, हथौड़े। ये खोल के निकालना है। ये देखिए, ओह ये तो पूरा बेरिंग के साथ ही आ गया, देख सकते हैं इसे पूरा। हाँ ये भी थोड़ा जाम तो है, गड़ ये। ठीक है, इसे भी चेंज कर देंगे हम। 6202 बेरिंग है इसमें और नीचे 1 है। तो नॉर्मली जो पंखे में रहता है वही चेंज करेंगे। ठीक है, बेरिंग निकालने के लिए सबसे पहले हमें पुलर चाहिए। पुलर को निकालते हैं। हमारे पास पुलर इसमें रखा है, ये जैसे नीचे का है। ये देखिए ये पुलर होना चाहिए बेरिंग के निकालने के लिए। इसके अंदर ये रखना है।
ये भी ध्यान देना है, हल्का बॉडी है, कहीं टूट ना जाए। ठीक है, इस तरह से रख के इसे घुमाएंगे। ये देखिए बेरिंग हमारा निकाल के आ गया है। अब ये बेरिंग चेंज करेंगे इसका। और रह गया ऊपर वाला बेरिंग, उसके लिए ये पुलर चाहिए। ये आप देख सकते हो इस तरह का बू सामने लगाया, फिर यहाँ पे इसे खींचना है इस तरह से। ये देखिए इजीली आ गया, हमारा बेरिंग खुल गया है। ये इसके लिए वायर सब बाहर निकालना है। ये देखिए ये भी बेरिंग खराब हो गया, दोनों चेंज कर देंगे। इसे भी दिखा देता हूँ। देखिए ये दो बेरिंग चेंज करेंगे। ये पूरी तरह से गया, ये भी जाम हो गया। ठीक है, सबसे पहले अभी बेरिंग तो निकाल दिया, ये सब जो भी है क्लीन करना है। ग्रीस वगैरह लगा रहता है पुराना वाला, ये सब चेंज कर देना है। साफ सफाई करके अच्छे से दोनों साइड सफा करना है। पहले तो कोई बनाया था 2018 में, 20/4/18। ठीक है, अभी इसे हम देखेंगे। एक बार सीरीज में चेक कर लेता हूँ, वायर सब बराबर तो है ना। चेक करना ज़रूरी है। ठोका वोका गया, खोलने के बाद ये देखिए ये बराबर है। बॉडी शॉट भी देखना है, ये भी बराबर है। ठीक है, मतलब हमारा वाइंडिंग अच्छा है। अभी बेरिंग चेंज करना है। बेरिंग इसमें लगाएंगे, ये सब सफा कर देना है थोड़ा। ये सफा कर दिए, इसे भी करना है। ये देखिए ये सब बेरिंग है हमारे पास। ये देखिए ये हमारे पास बेरिंग है, ग्रीस लगाया, ये देख रहे हो। अभी इसे हम फिट करेंगे। ये बड़ा बेरिंग है 6202, ये आप देख सकते हैं। ये अभी लगा दिए हम। ये देखिए कितना इजीली और स्मूथली घूम रहा है, कुछ आवाज़ वगैरह। ठीक है, एक तो चेंज कर दिया और एक चेंज करना बाकी है हमारा इसका। इसके लिए भी हम एक बेरिंग लेंगे, ये वाला, इसमें ग्रीस लगाएंगे। चलो ये हो गया दूसरा बेरिंग 6201। दो ही बेरिंग नॉर्मल लगता है, बाकी ओल्ड में थोड़ा बड़ा रहता है, किसी में बूस रहता है। कभी आएगा तो आपको दिखाऊंगा। फिलहाल तो ये है। ये देखिए बेरिंग बिठा दिए। सबसे पहले ये जो वाइंडिंग है इसे लेना है। हार्ड हो गया, जाम नहीं, काफ़ी सख्त हो गया है। अभी तो डाल दिए हमने, तो ऊपर का कवर बिठाया है, लेकिन उससे पहले एक बार चेक कर लेना फिर से ज़रूरी है वाइंडिंग बराबर है कि नहीं। हाँ ये बराबर है, ये भी बराबर है। हम नीचे का कवर बिठाएंगे। ठीक है, इसके लिए
थोड़ा सा जो ग्रीस है थोड़ा सा ग्रीस लेना है हाथ में, फिर इधर थोड़ा ही लगाना है। फिर ये जो स्प्रिंग है ये डालना है इसके अंदर। फिर ये जो वॉशर है ये नीचे रहेगा। अब ये कवर लेना है, ये वॉशर यहाँ पे रखना है। ठीक है, फिर ये जो कवर है उससे पहले ये रिंग ये डालना भी ज़रूरी है। ये देखिए इस तरह से फ्री होना चाहिए। तो थोड़ा बहुत घिस रहा होगा, ये इसमें फिट हो जाएगा। अब ये तीनों हॉल मैच करना है। एक टेस्टर लेके इसके अंदर रख देना है। ये भी देख लेना है फ्री है कि नहीं, इधर से घुमा के दबा करके। फ्री है अभी। स्क्रू ड्राइवर से इसे फिट करना है, फुल टाइट करके ये देखना है ये बराबर घूम रहा है कि नहीं। एक स्क्रू टाइट करना है, फिर से इसे घुमा के चेक करना है। हमारा फैन जाम था, पहले घूम भी नहीं रहा था और आवाज़ भी आ रहा था। ये देखिए अभी ना कुछ आवाज़ है ना जाम है, एकदम फ्री इजीली घूम रहा है, ये देख सकते हैं। ठीक है, अभी इसे हम कैपेसिटर लगा के चेक करेंगे। जैसे बताया गया था ये दोनों जो ये मारा था हमने, ये दोनों कैपेसिटर रहेगा, ये देख सकते हैं। फिर ये भी कैपेसिटर रहेगा। अब ये दोनों को कॉमन एक करेंगे हम। फिर सबसे पहले जो कॉमन दो वायर है वो रखेंगे, उससे पहले एक बार चेक कर लेते हैं हम। राइट, ये सीरीज बोर्ड चालू किया, ये बराबर है करंट। ये देखिए ये घुमा, ये भी घुमा, अभी इजीली जोर से भी घूम रहे हैं, आप देख सकते हो, पहले घूम नहीं रहा था। ये देखिए एकदम परफेक्ट हो गया हमारा फैन। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और कमेंट में आपको किस तरह का वीडियो चाहिए आप मुझे लिख के बता सकते हो। थैंक यू वेरी मच। ये देखिए हमारा फैन सीधा घूम रहा है और बहुत तेज़ी से, देखिए कितना ज़ोर से घूम रहा है फैन।